हाय फ्रेंड्स। कभी कभी मोटरसाइकिल चलाते हुए आपकी गाड़ी वाइब्रेशन करने लग जाती है, आपके कान पकने लग जाते हैं, आप सोच में हैरान हो जाते हैं कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है, क्यों आ रही है। तो आज हम आपको इस वीडियो में बता रहे हैं कि ये वाइब्रेशन और आवाज़ आती है पेट्रोल टैंक के रबड़ से। जो पेट्रोल टैंक के नीचे दो रबड़ लगते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, इसलिए आपकी गाड़ी वाइब्रेशन करने लगती है और आवाज़ करने लगती है। तो आपको जो है ना महसूस नहीं होता कि ये आवाज़ कहाँ से आती है, क्यों आती है। तो आपने ये अपने टैंकी के नीचे दो रबड़ लगे होते हैं, उनको चेक करना है कि वो कैसे हैं। जब वो ख़त्म हो जाते हैं तो टैंकी आवाज़ करने लगती है। जैसे कि ये देख रहे हैं आप, ये हैं वो रबड़। ये इनको थोड़ा काट के छोटा करके ऐसे साइज़ में इस जगह पे लगाया जाता है। यहाँ लगने के बाद जो है ना इसमें फिर से टैंकी लगा दिया जाएगा, आपकी गाड़ी का वाइब्रेशन हो जाएगा बंद। आप अपनी गाड़ी को आराम से चलाएं, ना शोर ना शराबा, ना कोई ऐसी तकलीफ, आराम से गाड़ी चलाएं। जैसे दोस्तों देख रहे हैं, तो मेरा जो YouTube चैनल है बलोच शॉप, उस पे हर किस्म की मोटरसाइकिल के रिपेयर के वीडियोस हैं। जब भी आपको कोई मसला हो तो मेरे YouTube चैनल को सर्च करिए और मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। शुक्रिया दोस्तों।